इसी और बहुत सेफ शेख फाइनली हम पहुंच गए थे गेट ऑफ इंडिया, जहाँ पे लोकेटेड है इंडियन नेवी का कुछ आर्ट्स चल रहा था। जैसे कि इन्होंने शो किया है कि इंडियन नेवी जो है हमारे देश को प्रोटेक्ट करता हुआ और आर्मी भी जो है प्रोटेक्ट करती हुई। सो गाइस यहाँ पे लाखों के भीड़ों में लोग आए हुए थे इनका स्टंट देखने के लिए। हेलीकॉप्टर स्टंट था, तो आप भी ये देख सकते हो खूबसूरती इसका नज़ारा। और हमारे इंडिया का हर दिल पे छाने वाला ये फ्लैग भी लहरा रहा है। बच्चे, मासूम से बच्चे कितने अच्छे से इसको फ्लैग को लहरा रहे हैं और इस दिल से इंडिया खूबसूरत मंजर का नज़ारा लेते हुए। सो गाइस ये से ही